देखिए एक जूम चार्जर आया है, इसका बैटरी का तार लगाया है। बैटरी का तार लगा के इसका वोल्टेज देख रहे हैं अभी। यहाँ पे क्या वोल्टेज है, अभी इसका एक वोल्ट चेक करते हैं। ये ग्राउंड हो गया, इनपुट। ये देखिए इनपुट में वोल्टेज है, घट गया है यहाँ पे। इसका 10 वोल्ट का सेक्शन जो है उसमें प्रॉब्लम कर रहा है। यहाँ पे ये 10 वोल्ट में हो 5.8 वोल्ट दिखा रहा है, मतलब ये वोल्टेज ड्रॉप कर रहा है, इसलिए चार्जर प्रॉपर ऑन नहीं हो पा रहा है। इसका 5 वोल्ट भी देखिए घट गया है, 5 वोल्ट में ये 4.1 वोल्ट दिखा रहा है। तो अभी इसको हम लोग निकाल के देखते हैं आईसी शॉर्ट है कि 7805 ख़राब है। दोनों में से कुछ भी ख़राब हो सकता है, 7805 भी ख़राब हो सकता है, आईसी भी शॉर्ट हो सकता है। अभी यहाँ पे शॉर्टिंग देखते हैं, यहाँ पे कोई शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है, मतलब है कि आईसी शॉर्ट होने का चांस नहीं है। इसको देख लेते हैं। यही शॉर्ट है, 7805 शॉर्ट है पक्का। मेरे ख्याल से चार्जर से ऑन हो जाएगा, ऊपर से ही लगा लेते हैं इसे। ये शॉर्ट स्टार्ट हो रहा है, देखिए रिले ऑन होने का आवाज़ आया, चार्जिंग एम्पर भी ले लिया, वोल्ट भी बढ़ रहा है, मेरा डीसी वोल्टेज बढ़ रहा है, एम्पर भी बढ़ रहा है, 11 12 13 एम्पर आ गया है। ये देखिए